नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश चौधरी। आप अपने ये यूट्यूब चैनल में आपका सहर्ष स्वागत करता हूँ। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। वो है खांसी। अभी पूरे भारतवर्ष में ठंडी पड़ी है और ये दिनों में 10 में 8 पेशेंट जो है वो खांसी के हैं। अभी इसमें आप घर पे ही कैसे दवाई ले सकते हैं, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी इस विषय की शुरुआत में जो वनस्पति हम लोग आज डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही कारगर दवाई है, अपने सैकड़ों पेशेंट में मैंने ये यूज़ किए हैं। उसका नाम है अडुलसा। इसको हिंदी में, संस्कृत में वासा बोला जाता है। ये वनस्पति का मैं आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ, बुक में है वो एक फ़ोटो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये वनस्पति है, देखो ये जो है ऊपर दिख रही है, ये इसके ऐसे पन्ने हैं, एक पन्ने रहते हैं, उसके ऊपर ऐसी एक रेखाएं रहती है। इसको वासा बोलते हैं, अडुलसा बोलते हैं इसको मराठी में। ये जो वनस्पति है ये करीबन एक 3-4 फुट तक इसकी हाइट रहती है। और ये वनस्पति का हम जो यूज करने जा रहे हैं वो है इसके जो पन्ने हैं, इसका रस। उसका रस कैसे लेना है, कितना लेना है, ये मैं अभी बताने जा रहा हूँ आपको। तो इसके एक 10-20 पन्ने आप ले लीजिए। ज़्यादातर सुबह सुबह में ये अगर लेंगे तो अच्छा रहेगा। अच्छे से पानी से धोकर इसको पहले आपके पास कूटने के लिए अगर लोहे का कुछ है या तो फिर पत्थर का भी मिलता है, उसके ऊपर आप इसको अच्छी तरह से कूट लीजिए। और कूटने के बाद में कपड़े से इससे रस निकालिएगा। ये रस कितना लेना है तो 10 से 20 ml। 10 ml यानी अपने 2 चम्मच रहते हैं, वो 2 चम्मच रस कम से कम लेना चाहिए। 2 चम्मच रस लेना है, उसमें 1 चम्मच घी मिक्स करना है और ये सुबह खाली पेट लेना है। ये आपको 4 से 5 दिन लेना पड़ता है। पहले 2 दिन में ही आपका जो कफ है, उसके कारण आने वाली जो खांसी है, ये बहुत फास्ट कम हो जाती है। अभी ये जो दवाई है, ये इसके अलावा ये अगर बिच्छू ने काटा तो ये जो वनस्पति है, इसकी मूली आप ठंडे पानी में ऐसे घिस के इसका जो एक मलहम बनेगा वो वहाँ लगा सकते हैं। इसके अलावा आपको खांसी में खून आ रहा है तो इसमें ही यही स्वपत्र जो स्वरस है वनस्पति का, ये लिया जाता है। अभी बुखार बहुत आ रहा है तो ये वनस्पति मध और सैंधव या त्रिकटु ऐसा मिक्स करके इसके साथ में कोई भी एक, ये वनस्पति के साथ में या तो त्रिकटु लो, ये मिक्स करो और उसको जैसे बोला वो डोज में देना है। छोटा बेबी है तो 1 चम्मच यानी 5 ml काफ़ी रहता है। बड़ा आदमी है तो कम से कम 2 चम्मच, 2 से 4 चम्मच लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। हर एक बार जो है 1 चम्मच आपने लिया तो उसमें आधा चम्मच शहद डालना पड़ता है। 2 चम्मच लिया तो 1 चम्मच शहद डालेंगे, 3 चम्मच लिया तो 1.5 चम्मच शहद डालेंगे। ये मिक्स करेंगे तो क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा रहता है, शहद डालने के कारण इसके गुण भी बढ़ते हैं और कड़वापन महसूस नहीं होता है। तो 2 दिन में ही आप इसका मिरेकुलस रिजल्ट देखेंगे। ये जो काम कैसे करता है, अभी आजकल जो आपको जो कफ सिरप मिलते हैं, ये कफ सिरप क्या काम करते हैं? ब्रोंको डायलेटर, श्वास की जो नलियाँ हैं उसको, इसका साइज़ बढ़ाते हैं, ब्रोंको डायलेटर। और दूसरे है म्यूकोलिटिक, यानी कफ जैसा जो वो स्राव रहता है
वो निकाल देते हैं, ताकि वो जो रास्ता है वो खुला रहे और सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं हो। सेम काम ये अडुल्सा यानी वासा करता है। ये आप पुराना या तो ओल्ड ब्रोंकोडायलेटर ही इसको बोलो आप, एग्जैक्ट ये ब्रोंकोडायलेटर म्यूकोलिटी की है और नेचुरल है, इसके कोई भी आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं मिलेंगे और बहुत ही कारगर दवाएं हैं। मैंने अपने सैकड़ों पेशेंट पे इसका ये देखा है, रिज़ल्ट देखा है। तो आज के इस प्रोग्राम में यही एक खांसी जो बीमारी है इसके बारे में हमने डिस्कस किया। अभी ये जो अपना जो चैनल है ये आप फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पे आप शेयर करिए, अपने दोस्तों को भी बताइएगा, ताकि छोटे छोटे चीज़ के लिए आपको कहीं जाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। हर एक एरिया में ये वनस्पति आती है, 3 से 4 फुट इसकी ऊंचाई रहती है, ऐसी ऐसी ये वनस्पति है। इसके साथ ही अभी आज का ये प्रोग्राम मैं समाप्त करता हूँ। जय हिंद,